الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد وقال عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وقال عز وجل كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حمد و ثنا بڑائی بزرگی وحدہ لا شریک اللہ عز و جل کے لیے لائق و دیبہ جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہم سے پہلے اللہ عز و جل نے ہمارے لیے ہر قسم کی نعمتیں جو بھی انسان کے لیے جو بھی چیزوں کی ضرورت ہیں ان سب چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا انسان کے لیے جو جو چیزوں کی ضرورتیں ہیں اللہ تعالی اس کی مقدار میں اللہ نے پیدا کیا انسان کے لیے سب سے زیادہ کیا ضرورت ہے بتائیے سب سے زیادہ ہوا کی ضرورت ہے کائنات میں سب سے زیادہ ہوا کی مقدار ہے زیادہ اور اس کے بعد اللہ عز و جل نے انسان کے لیے سب سے زیادہ ہوا کے بعد پانی کی ضرورت ہے تو اللہ نے پانی کی مقدار کو بڑھایا اور اس کے بعد انسان کے لیے غذا کی ضرورت ہے تو اللہ تعالیٰ پودے بنایا یعنی انسان کے لیے جو چیز کی جتنی ضرورت ہے جتنی مقدار میں ضرورت ہے جتنی کوانٹیٹی میں ضرورت ہے اللہ نے ان چیزوں کو اتنی مقدار میں اتنی کوانٹیٹی میں اللہ نے پیدا کیا اسی کا نام کہتے ہیں تقدیر مقدر لکھنا اللہ نے ہر چیز کی کیا کیا مقدر لکھ دیا تقدیر کے معنی کیا ہے اس کے لیے جو جو ضرورت ہے جتنی مقدار میں ضرورت ہے اتنی مقدار میں اس کے لیے عطا کرنا بس سمجھے نا انسان کے لیے جیسا کہ میرے لیے کیا چیز کی ضرورت ہے میری زندگی کے لیے کیا ہونا ہے یہ اللہ نے پہلے ہی اس کی کوانٹیٹی کو لکھ دیا ہے اسی طریقے سے آپ لوگوں کے لیے کیا چیز کی ضرورت ہے ان سب کو اللہ رب العالمین نے کوانٹیٹی میں لکھ دیا ہے تو ہر ایک کی اللہ تعالیٰ نے مقدر کو لکھ دیا ہے مطلب کیا ہے ہمارے لیے کیا کیا چیزیں کی ضرورت ہیں ہم کیسے جینے والے ہیں کہاں تک کب تک جیئیں گے ہماری زندگی کتنی رہی تو بہتر ہوگی اب کب موت آنے والی ہے یہ سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا ہے تو یہ ذات جو اللہ نے کر رہا یہ کام اللہ نے کر رہا ہے تو اللہ ہی کے لیے تعریف ہے نا جو ذات یہ کام کرنے کی قدرت رکھتی ہے وہی تعریفوں والا وہی ہے نا اس کے سوا کوئی دوسرا تعریفوں والا ہو سکتا ہے جس نے زمین کو بنایا آسمان کو بنایا سورج اور چاند کو پیدا کیا کائنات کی ہر چیز کو بنایا اور اس کو باقاعدہ برابر طریقے سے اللہ نے اس کو ڈیزائن کیا تو اللہ یہ سب کرنے والی ذات کے لیے ہر قسم کی تعریفیں ہیں الحمدللہ رب العالمین ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے کل کائنات کو پیدا کیا ہے سو رب العالمین ہے سارے عالموں کا رب ہے اس رب نے ہم سب کو پیدا کیا ہے تو اے انسان اللہ کی تعریف کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے کرنا چاہیے اللہ کی تعریف ہم کو کرنی چاہیے تو کیونکہ اللہ ہی نے ہم کو پیدا کیا تو اللہ نے ہم کو یہاں پیدا کیا اب دیکھیے پیدا کرنے کے بعد ہم یہاں دنیا کے اندر آئے ہیں یہاں میں آپ میں سے کوئی 10-15 سال کے بچے سے لے کر اور 20-25 سال کے لڑکے تک یہاں موجود ہیں اور ہر قسم کی دنیا کے اندر بچے سے لے کر تقریباً بڑھاپے تک موت کی قریب کے اندر تقریباً 80-90 سال کی عمر کے لوگ بھی اس سرزمین پر جی رہے ہیں تو یہاں ہم دنیا کے اندر آئے آنے کے بعد اب ہوش آ گیا ہمیں دنیا کے اندر ہم کو کیا آیا ہوش آ گیا تو ہوش آنے کے بعد اب ہم کو ایک سمجھ آئی کہ ہم نے ہماری زندگی کا کیا مقصد ہے کس مقصد سے ہم جی رہے ہیں ہمارے زندگی کا ہدف کیا ہے آپ بتا سکتے ہیں ہم کس مقصد سے پیدا ہوئے ہیں ہمارا مقصد کیا ہے ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے ہمارا گول کیا ہے ہمارا ہدف کیا ہے آپ لوگوں نے کیا بنا کے رکھا ہم یہ ایک تقریر نہیں بلکہ ہم ایک سوال جواب کی شکل میں تاکہ ہم اپنی زندگی کو سدھارے اپنے مقصد کی طرف پلٹے یو ٹر لے لیں کیا مقصد بنا کر رکھے ہیں آپ لوگ کئی ایک ساتھی بتائیے آپ لوگوں کا ایک مقصد آپ بتائیے بھائی آپ کا کیا مقصد ہے زندگی کے جینے کا مقصد کیا ہے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں کس چیز کو پرائیورٹی دینا چاہتے ہیں کیا ہدف ہے کیا گول ہے آپ کا آپ انجینئر بننا چاہ رہے ہیں آپ ڈاکٹر بننا چاہ رہے ہیں آپ کیا بننا چاہ رہے ہیں ایک پولیس بننا چاہ رہے ہیں ماشاء اللہ ابھی آن لائن میں ایک ساتھی بتا رہے تھے اللہ جزائے خیر دے تو ایک پولیس بننا چاہ رہے ہیں اور ایک انجینئر بننا چاہ رہا ہمارا دنیا کا مقصد دیکھیے ہم جو فیوچر کہتے ہیں نا ہمارے ماں باپ بھی ہمارے فیوچر کی بڑے سوچ رکھتے ہیں بڑی فکر مند ہوتے ہیں نا بچے کی فیوچر کیا ہوگی بچے کی فیوچر کیا ہوگی ہمارے ماں باپ کی یہی فکر ہوتی ہے اور ہماری بھی یہی فکر ہوتی ہے کہ ہماری فیوچر کیا ہوگی اچھا ہمارا فیوچر سے مراد کیا ہے ہم لوگ فیوچر کس کو کہتے ہیں
फ्यूचर किसको कहते हैं बताइए, हमको फ्यूचर में कुछ बनना है, हमको फ्यूचर में कुछ बनाना है। थोड़ा गौर से सुनिए, थोड़ी देर रहेंगे हम अल्लाह के वास्ते, अल्लाह अगर हमारे दिलों के अंदर कोई बात अगर उतार दे हमारी जिंदगी संवर जाएगी। ये बहुत कीमती वक्त है, अल्लाह ने चुन लिया है। तो इस ऐसे मुकाम पर आना ये सबका काम नहीं है, ये अल्लाह ताला के चुनिंदा लोगों का काम। अल्लाह ताला किसी को सेलेक्ट कर लेता है, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला अकल से, दीन की समझ से, इल्म दीन से नवाजता है। अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون। اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ بہترین مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر تین مثالیں امثال بیان کیا ہے۔ ایک مثال بیان کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے اس طریقے سے برابر نہیں ہوتے جس طریقے سے دن اور رات ایک نہیں ہو سکتا۔ رات کی اندھیرا پن اور دن کا اجالا ایک نہیں ہو سکتا۔ اسی طریقے سے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ ایک مثال اللہ نے بتایا، کتنی بہترین مثال ہے، پیاری مثال ہے۔ اللہ نے جب مثال پیش کیا، اللہ نے کوئی بات پیش کیا تو اس کو کوئی مجال نہیں کہ اس کو ٹکرا سکے، اس کے اندر کوئی عیب ڈھونڈ سکے۔ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کے اندر کوئی عیب نہیں دکھا سکتا ہے، کوئی عیب دکھا نہیں سکتا، اس کے اندر کوئی فالٹ نہیں دکھا سکتا ہے، کوئی ڈیفیکٹ نہیں دکھا سکتا ہے۔ کس کی کتاب ہے؟ رب العالمین کی کتاب ہے۔ پورے انسانیت کو، پوری کائنات کو جس نے پیدا کیا ہے، اس کے طرف سے بھیجا گیا کلام ہے، اس کے اندر کوئی ڈیفیکٹ بتا سکتا ہے؟ نہیں۔ اللہ نے دوسری مثال یہ پیش کیا، علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے یہ دونوں اس طریقے سے برابر نہیں ہو سکتے جس طریقے سے نابینا اور بنا شخص دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ آنکھ رکھنے والا اور آنکھ نہیں رکھنے والا، جس اندھا ہے اور آنکھ رکھنے والا، یہ دونوں جس طریقے سے برابر نہیں ہو سکتے، ایکول نہیں ہو سکتے، اسی طریقے سے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اسی طریقے سے علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ نے دوسری مثال یہ پیش کی، پہلی مثال کیا پیش کیا، دن اور رات ایک نہیں ہو سکتا، اس طریقے سے علم رکھنے والا علم نہیں رکھنے والا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ دوسری مثال، ہاں، بنا اور نابینا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں اس طریقے سے برابر نہیں ہو سکتے جس طریقے سے آنکھ رکھنے والا اور آنکھ نہ ہونے والا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ یہ دوسری مثال اللہ نے پیش کیا۔ اور تیسری مثال اللہ عز و جل نے پیش کیا کہ جس طریقے سے زندہ اور مردہ یہ دو ایک نہیں ہو سکتے، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، یعنی کہ علم رکھنے والا اور علم نہ رکھنے والا اس طریقے سے ایک نہیں ہو سکتے جس طریقے سے زندہ اور مردہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے۔ ہو سکتے، زندے کے اندر حرکت ہوتی ہے، مردے کے اندر حرکت ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی ہے نا۔ زندہ کے اعضائیں کام کرتے ہیں، آرگنس کام کرتے ہیں، مردے کے آرگنس کام کرتے ہیں؟ مردے کے ہر آرگن مردہ ہو جاتا ہے۔ آپ کو ہیرا کیا چیز ہے معلوم نہیں، ڈائمنڈ کیا چیز ہے معلوم نہیں۔ اگر آپ کے ہاتھ میں اگر ڈائمنڈ دے دیں تو کیا کریں گے آپ؟ ویسٹیج سمجھیں گے۔ عام طور سے جس سے اسٹونس ہوتے ہیں، پتھر ہوتا ہے، اس طریقے کا پتھر سمجھیں گے، بس جی چھا تو اس کو رکھیں گے یا نہیں تو پھینک دیں گے۔ اگر اس کی قیمت پتا چلے کیا قدر کریں گے آپ؟ لے جا کر لاکر میں رکھیں گے، لاکر میں اس کی تحفظ کریں گے، اس کی حفاظت کریں گے، کریں گے نہیں کریں گے؟ کریں گے۔ تو کوئی چیز کی قیمت کب معلوم ہوتی ہے بتائیے؟ کسی بھی چیز کی، جب تک اس چیز کا علم نہ ہو اس وقت تک اس کی قدر نہیں ہوتی۔ دین اسلام کے اندر علم سے مراد قرآن ہے، حدیث، یہ کیا ہے اصل علم، اس کو کہتے ہیں۔ آپ نے علم سیکھ رہے ہیں، آپ کیا پڑھ رہے ہیں بھائی؟ ڈگری فرسٹ ایئر۔ آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ ہاں، ٹینتھ کلاس ہیں، ماشاء اللہ۔ آپ کیا پڑھ رہے ہیں بھائی؟ اسٹڈیز۔ کوالیفیکیشن کیا ہے آپ کا؟ بی ٹیک کی ہے، ماشاء اللہ۔ یہ سب علم ہے، اس کو علم کہتے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے، کون علم کہتے ہیں اس کو؟ یہ پورے علوم نہیں ہے، علم نہیں ہے، اس کو علم نہیں کہا جاتا، اس کو فن کہا جاتا ہے، آرٹ کہا جاتا ہے، ایک فن ہے یہ۔ علم سے نکلی ہوئی چیز فن کہلاتی ہے۔ علم کیا ہے؟ قرآن اور حدیث۔ اور اگر علم نہ ہو تو کوئی فن وجود میں نہیں آتا۔ وہ اگر اللہ کا کلام نہ ہو، بس سمجھ رہے ہیں، اللہ کا کلام نہ ہو، اللہ کی کتاب نازل نہ ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر تعلیمات نہ ہو تو دنیا میں کوئی فن وجود نہیں آتا تھا۔ جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں ابھی جو ریکارڈنگ ہو رہا ہے، کیمرہ، یہ بھی اگر اللہ کا کلام نہ ہو تو یہ وجود میں نہیں آتا تھا۔ اگر اسی طریقے سے جو فین اور ٹیوب لائٹ وغیرہ جو دیکھ رہے ہیں، جو فلائٹ دیکھ رہے ہیں، جو ٹرین دیکھ رہے ہیں، بس دیکھ رہے ہیں، واچ دیکھ رہے ہیں، موبائل دیکھ رہے ہیں،
ये सब जितने सिस्टम्स देख रहे हैं, ये सब चीजें वजूद में कब आई? अल्लाह के कलाम के आने के बाद। अल्लाह के कलाम में ये सब चीजें अल्लाह ने उतार दिया है। तो बहरहाल इल्म किसको कहते हैं मेरे भाई, इस बात को याद रख लीजिए, कुरान और हदीस जो है वो इल्म है। इल्म से निकले हुए शाखे जो होते हैं उसको बोलते हैं फन बोलते हैं। जैसा कि बीटेक पढ़े हैं, ये एक फन है, कोई डिग्री किए हैं तो वो एक फन है, लेकिन एजुकेशन असल जो है, इल्म का जो कॉलेज है वो मदरसा है, वो दीनी मदरसा है, वो अल्लाह के कलाम का मदरसा है, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात का मदरसा है, ये असल इल्म है। अब इसके लिए एक मिसाल मैं आपको देता हूँ। इल्म जो है दरख्त होता है, इल्म क्या होता है, एक बड़ा शजर होता है, बड़ा दरख्त होता है, उससे जो फाटे निकलते हैं वो फनून होते हैं, वो फन होते हैं, वो आर्ट होते हैं। मतलब कुरान और हदीस दरख्त है और जितने भी दुनिया के जो हैं वो आर्ट जो है वो उसके उसके शाखे हैं। बात यहां तक समझ में आई ना? अब देखिए, इल्म के अंदर एक जो है दुनिया का जो इल्म है जिसको फन कहते हैं, दुनिया की जबान में तो उसको इल्म कहा जाता है, लेकिन अगर कुरान की जबान में अगर देखा जाए तो वो क्या है, फनून है, आर्ट्स है। ये क्या चीज है, फर्ज है, कंपलसरी है, कंपलसरी है क्या? ये कंपलसरी नहीं है, ये बस जरूरत की चीज, जरूरत के लिए लेते हैं। आप जिंदगी जीना है, बीटेक कर लिए, डिग्री कर लिए, आपकी दुनिया की फ्यूचर बनाने के लिए, दुनिया में कुछ हासिल करने के लिए, दुनिया की कुछ कमाने के लिए आर्ट जो सीख रहे हैं ये दुनिया का आर्ट। लेकिन कंपलसरी कौन सा है? कंपलसरी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया तलबुल इल्मी फरिज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, ये कंपलसरी है, दीन का इल्म हासिल करना कंपलसरी है, ये फर्ज है। दुनिया का इल्म हासिल करना फर्ज नहीं है, ये जरूरत की चीज है। इस बात को हमें दिमाग में बिठाना, हम जो दुनिया की जो तालीम हासिल कर रहे हैं वो सिर्फ जरूरत के लिए है, ये हमारा फ्यूचर नहीं है। अभी मैं बात को बता रहा हूं, फ्यूचर किसको कहते हैं, फ्यूचर से मुराद मरते तक की जिंदगी नहीं है। हम जो मरते हैं ना, मरते तक की जो जिंदगी बची हुई है, जैसे 60 साल रही है या 20 साल रही है या 5 मिनट रही है, पता नहीं हम कब इंतकाल हो जाएंगे, कब हमारी रूह कब्ज कर ली जाएगी, हमको पता है क्या किसी को? हम बूढ़े होकर जिएंगे, 100 साल जिएंगे, कोई दावा कर सकता है, कोई लिख कर दे सकता है? कब मौत आएगी मालूम नहीं, कब हमारी रूह कब्ज हो जाएगी मालूम नहीं, कब हमको ले जाकर दफनाया जाएगा हमको पता नहीं। हम सोचते होंगे कि बहुत सारे लोगों को हम दफनाएंगे, लेकिन उससे पहले हम दफनाए जाएंगे, ऐसा भी हो सकता है। कई नौजवान बच्चों का इंतकाल हो गया अभी कोरोना में, कई अट्ठे इकट्ठे लोगों का, सबका इंतकाल हुआ। देखिए, मौत किसी को नहीं छोड़ती, किसी को छोड़ती, खूबसूरत है इसलिए बख्श देगी बहुत, अट्ठे इकट्ठे हैं तो जाने दो जीने दो बोल के छोड़कर चली जाएगी, मलकल मौत छोड़कर चली जाएगा, नहीं होगा। अल्लाह ने मुकद्दर में उसको जिंदगी जितनी दी है, उस जिंदगी का एक लम्हा उसकी जिंदगी में नहीं रहेगा, उसकी मुकद्दर में जितने अल्लाह तबारक तआला ने रिस्क लिखा है, उसके बाद वो मुकद्दर के दाने खत्म होने के बाद एक दाना भी उसकी जिंदगी के अंदर, उसके लक्मे के अंदर, उसके पेट के अंदर नहीं जाएगा, ये अटल है। तो मतलब क्या है, हम जो सोचते हैं, हमारे माँ बाप जो सोचते हैं, फ्यूचर क्या है, बच्चा बड़ा होने के बाद इंजीनियर बने, अक्सर फ्यूचर से मुराद यही आता ना, वही थॉट आता ना हमारे अंदर। फ्यूचर से मुराद क्या थॉट आता है हमारे अंदर, क्या थॉट आता है, वही थॉट आता है, हम बड़े हो जाएंगे तो हम अच्छी इंजीनियरिंग करेंगे, डॉक्टर बनेंगे, या पुलिस ऑफिसर बनेंगे, या कलेक्टर बनेंगे, या ग्रुप्स लिखेंगे, साइंटिस्ट बनेंगे, जो भी है बहरहाल दुनिया की। तो ये सब चीजें हमारे नजदीक फ्यूचर नहीं कहलाएगी, ये चीजें हमारे लिए फ्यूचर नहीं है, ये दुनिया की जिंदगी का जरूरत का सामान है, ये फ्यूचर नहीं है। अगर इसको फ्यूचर समझे तो उससे बड़ा बेवकूफ कोई हो सकता है, नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि असल हमारी जिंदगी की शुरुआत, असल हमारी फ्यूचर की शुरुआत मरने के बाद शुरू होती है। बताइए, अब फ्यूचर से मुराद हमारे दिल में क्या सोच आता है, कि हम अच्छे डॉक्टर बनेंगे, अच्छे इंजीनियर करेंगे, और उसके बाद एक अच्छी खूबसूरत लड़की से शादी करेंगे, ऐसे ही जिंदगी गुजारेंगे, यही फ्यूचर आएगा ना हमारा। तो हकीकत में एक मोमिनान, एक मोमिन, एक मुसलमान, दीन जानने वाला, इल्म रखने वाले की ये थॉट हरगिज नहीं होती, इसकी ये सोच नहीं होती, क्योंकि उसे मालूम है कि दुनिया को मुझे छोड़ना है। किसको नहीं मालूम बोलो, आप रहेंगे जिंदा? अच्छा, मैं रहूंगा जिंदा? हम में से कोई जिंदा रहेंगे? हम सबको मालूम है कि एक ना एक दिन हमको मरना है, वो भी गारंटी नहीं है, कब मरेंगे, कितनी लाइफ बाकी है हमको वो भी मालूम नहीं, फिर भी हम धोखे में पड़े हुए हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर,
ये दुनिया जो है फ्यूचर नहीं बल्कि धोखे का सामान, ये तुम्हारे लिए दुनिया जो है फ्यूचर नहीं है, उल्टा क्या है ये, क्या है, मताउल गुरूर, ये धोखे का सामान है, ये दुनिया धोखा देती है, ये तुम्हें दुनिया के अंदर एक ख्वाहिश पैदा होती है, ऐसी ख्वाहिश पैदा होती है कि मैं ऐसे ही जिंदा रहूंगा, अब मैं मरने वाला नहीं हूँ, ना मेरी जवानी खत्म होने वाली है, ना मरने वाला हूँ, ना मुझे कोई बीमारी आने वाली है, ना मेरी कमजोरी आने वाली है, ना मैं ताकत मेरी घटने वाली है, ऐसी सोच पैदा करता है शैतान, और ऐसी सोच पैदा करके ही इंसान को क्या करता है, धोखे में डालकर गुनाहों के अंदर मुब्तला करता है, धोखे में डालकर हलाल और हराम की तमीज को हटा देता है, धोखे में डालकर अल्लाह से लापरवाह करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया क्या चीज है, दुनिया हमारे लिए सफर की जगह है, मुसाफिर हैं हम, यहाँ हम सफर कर रहे हैं, कहाँ से सफर करते आए हैं बताएं हमको, आलम अरवा की दुनिया से हमारा सफर शुरू हुआ, आलम अरवा किसको कहते हैं, रूहों की दुनिया, आलम अरवा की दुनिया से हम सफर करते आ रहे हैं, रूहों की दुनिया, जिस वक्त हमारा जिस्म नहीं था, ना आंख थे ना कान थे ना कुछ था, बस हमारी रूह थी, रूहों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा लिया, अलस्तु बि रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, ये सवाल किससे किया भाई, किससे किया बताइए, किससे किया, पूरे रूहों से सवाल किया, किसके कौन से पूरे रूहें, मुसलमान रूहें, सारी इंसानियत की रूहें का जगह है जिसको आलम अरवा कहते हैं, आलम अरवा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरे रूहों को जमा किया, पूरे रूहों को पैदा किया, और अल्लाह ताला उन सब रूहों से एकदम मुखातिब होकर कहा, अलस्तु बि रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, तो क्या आप जवाब दिए, खालू बला, बेशक तू ही हमारा रब है, तो अल्लाह ने अहद लिया कि तुम दुनिया के अंदर जाने के बाद मेरी ही इबादत करना, मुझी को रब मानना, मेरे अहकाम की पाबंदी करना, मैं जिस चीज को हराम कर दिया उससे बच जाना, मैं जिस चीज को हलाल करा उसको, जिस चीज का हुक्म दिया उसको बजा लाना, तो अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारा फ्यूचर मैं बना दूंगा, फ्यूचर क्या है, जन्नत है, मैं तुम्हें फ्यूचर में, मैं तुम्हें जन्नत में जिंदगी दूंगा। तो आलम अरवा से निकलकर हम कहां आए, हमारा पहला स्टेशन क्या है, आलम अरवा है, वहां से सफर हुआ कहां तक हुआ, आलम मादा तक हुआ, आलम मादा में, आलम मादा में हमारा सफर हुआ, आलम मादा किसको कहते हैं, माँ के पेट को आलम मादा कहते हैं, ये दुनिया है, वहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को पैदा किया, इंसान के उसको अलका बनाया, नुतफा से अलका बनाया, अलका से मुदगा बनाया, अल्लाह ने एक नुतफे से अल्लाह तबारक व तआला उसका गोश्त बनाया, उसका खून बनाया, उसकी हड्डियां बनाया, और पूरा एक ढांचा बनाया इंसान का, उसके पूरे ऑर्गन्स को अल्लाह तबारक व तआला पैदा किया, और जो ऑर्गन जहां फिट होती है वहां फिट किया, जिस अंदाज में होना चाहिए उस अंदाज में अल्लाह ताला माँ के पेट के अंदर फकदर अल्लाह ने तकदीर लिख दिया, उसके बाद अल्लाह ने माँ के पेट से बाहर आने का रास्ता भी आसान कर दिया, उसके वहां से निकले ये आलम मादा, दूसरा सफर कहाँ हुआ, आलम मादा के अंदर, उसके बाद हम तीसरे सफर, तीसरा स्टेशन पर आके खड़े हैं, वो कौन सी है, आलम दुनिया, जिस दुनिया में हम रहते हैं, ये हमारी मंजिल नहीं है, ये सिर्फ हम मुसाफिर हैं, यहां हम फ्यूचर बनाने आए हैं, ये दुनिया में हम फ्यूचर बनाने आए हैं, आफ्टर द डेथ, मरने के बाद की जिंदगी, वहां फ्यूचर में दो ही दो रास्ते हैं, या तो जन्नत है या तो क्या है, जहन्नम, कौन सा चाहते हैं, जन्नत हासिल करना, कोई भी इंसान को अगर पूछे उसको यकीन हो या ना हो उसका आंसर क्या रहेगा, जन्नत चाहिए। तो अल्लाह ने फरमाया कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, व इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, मरने के बाद जिंदगी खत्म है, जानवरों की जिंदगी खत्म है, इंसान की जिंदगी खत्म है मरने के बाद, इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, मरने के बाद मजा चखने के बाद फिर तुम्हें जरूर अल्लाह के सामने क़ियामत के दिन उठे खड़े होना होगा। अगर मैं क्रॉस क्वेश्चन करूं, अगर हम मट्टी में मिल जाएंगे, गुल मिल जाएंगे, हमारे हड्डियां भूसा हो जाएंगे, तो कैसे खड़े करेंगे हम, ये कैसा हो सकता है, नामुमकिन। कुरान के अंदर अगर कोई अल्लाह तबारक व तआला कोई सब्जेक्ट को अगर बयान करता है तो अल्लाह ताला सिर्फ सब्जेक्ट को बयान नहीं करके छोड़ दिया, नहीं, उसके ताल्लुक से अथेंटिक होने के दलाइल भी अल्लाह ताला पेश करता है। अगर क़यामत का जिक्र किया तो क़यामत वाकई होने वाली है, उसके लिए अल्लाह ताला अथेंटिक प्रूफ्स भी अल्लाह ताला बयान किया। अल्लाह ताला ही जो है इबादत के लायक है तो उसके भी दलाइल में आयतुल कुर्सी किसकी उसको आती बोली, अल्लाहु ला इलाहा इल्लहू अल हय्युल क़य्यूम, इसमें सब्जेक्ट क्या है मालूम, अल्लाहु ला इलाहा इल्लहू, ये सब्जेक्ट है जिसको मतन कहते हैं, सब्जेक्ट है।
اللہ لا الہ الا ہو, اللہ اس کے سوا کوئی دوسرا الہ ہو ہی نہیں, ہے ہی نہیں. اب اس کے بعد جتنا بھی ٹاپک ہے وہ پورا اتھینٹک پروفس ہے. الحیو, کیوں اللہ ہی عبادت کے لائق ہے؟ وہ الحیو ہے, ہمیشہ رہنے والا. القیوم, اس کی طاقت ہمیشہ رہتی. لا تأخذه سنة ولا نوم, نہ وہ سوتا ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے. لہ ما فی السماوات وما فی الارض, زمین اور آسمان کی ہر چیز اسی کی ہے, پوری پراپرٹی اسی کی ہے. من ذا الذی یشفع, یہ سب جو ہے یہ پورے دلائل ہے, پروفس ہے, اتھینٹک پروفس ہے. کوئی انکار کر سکتا ہے اس کو؟ اگر ایسا کوئی دوسرا ہے تو پھر اس کی بھی عبادت کی جا سکتی. قل ہو اللہ احد, کہہ دو کہ اللہ ایک ہے, واحد ہے. اللہ کے جیسا اگر انسان کوئی ایک ہے کیا؟ ایسے انسان جیسے کتنے کے انسان ہیں؟ اگر انسان جیسا اگر کوئی نہیں ہے تو اس کی عبادت کی جا سکتی. اگر جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں اس کے جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے تو اس کی عبادت کی جا سکتی. اللہ الصمد, و بے نیاز ہے, نہ اس کے اندر کوئی چیز داخل ہو سکتی نہ وہ کسی چیز میں داخل ہوتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اللہ کہاں ہے بتائیے؟ عرش عظیم کے اوپر ہے, عرش عظیم کے اوپر ہے. اللہ ہر جگہ نہیں ہے. اگر اللہ ہر جگہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ اللہ ہر چیز میں داخل ہو گیا نا. لیکن اللہ الصمد ہے, اللہ بے نیاز ہے, اللہ کسی چیز میں داخل نہیں ہوتا. اللہ کے اندر کوئی چیز داخل نہیں ہوتی. یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو اللہ کائنات سے ہٹ کر ہے. مخلوق الگ ہے, خالق الگ ہے. مخلوق الگ ہے, خالق الگ ہے. تو مخلوق میں خالق داخل ہوتا کیا؟ اگر میں نے کوئی چیز بنایا تو یہ پین میں نے بنایا سمجھو, تھوڑی دیر کے لیے اس کا کریٹر میں ہوں سمجھیے, اس کا مینوفیکچرر میں ہوں, تو میں اس کے اندر داخل ہو جاتا ہوں کیا؟ بےخوفی ہوتی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کریٹر ہے کائنات کا, تو کریٹر کریشن میں داخل ہوتا کیا؟ مخلوق کے اندر خالق داخل ہوتا؟ ہرگز نہیں ہوتا, ضرورت نہیں ہے اس کو. تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ مخلوق سے الگ ہے. مخلوق کون سی ہے؟ اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام, زمین اور آسمان کے اندر جو کی سب کچھ ہے یہ سب مخلوق ہے. مطلب زمین اور آسمان پوری کی پوری, زمین سے لے کر آسمان تک, یہ درمیان میں جو کچھ ہے یہ پوری کیا ہے؟ مخلوق ہے. یہ مخلوق سے ہٹ کر خالق ہے. تو خالق مخلوق میں آتا نہیں ہوتا. تو ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ جو ہے اس مخلوق سے, یعنی کہ اس کائنات سے الگ ہے. اس کائنات سے اللہ تبارک و تعالیٰ الگ ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کا تذکرہ کرا تو سورۃ الانفطار قرآن کی ایک سورت ہے, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذا السماء انفطرت, آسمان پھٹ جائے گا اس دن. واذا الکواکب انتثرت, تارے جھڑ پڑیں گے. واذا البحار فجرت, پورے سمندر کا پانی الٹ پلٹ کر دیا جائے گا, اس کے اندر آگ لگ جائے گی. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, پورے خبروں کو اکھاڑا جائے گا. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, اس دن ہر انسان اپنے کرتوتوں کا مزہ چکے گا. يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ, اے انسان تجھے کون سی چیز دھوکے میں ڈال دیا رب کے معاملے میں, جس رب نے ہم کو پیدا کیا اس کی طرف پلٹنے کے معاملے میں, اس کی عبادت کرنے کے معاملے میں, اس کی فرما برداری کرنے کے معاملے میں, کون سی چیز تجھے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ فِي أَيِّ صُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ, اب دلیل پروف پیش کرتا اللہ تعالیٰ. فی ای صورت ما شاء رکبک, حالانکہ میں تمہیں ایک خوبصورت بنایا ہوں. فی ای صورت ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین, حالانکہ پہلی مرتبہ میں نے تمہیں پیدا کیا, پھر پہلی مرتبہ پیدا کرنے والا میں خود کہتا ہوں کہ دوبارہ میں تمہیں اٹھا کے سوال کروں گا قیامت کے دن, تو اس بات کو تم کیسے انکار کرو گے؟ طاقت والا پیدا کرنے والا, پہلی مرتبہ اگر کوئی چیز کو بنائے اگر اس کی ڈے ہے تو دوبارہ بنانا مشکل ہے آسان ہے؟ دوبارہ ایک مرتبہ نہیں ہزار مرتبہ بنانا اس کے لیے آسان ہے, کیونکہ ڈے ہوتی نا, بات سمجھ رہے ہیں؟ تو جب اللہ پہلی مرتبہ بنانے پر قادر ہے تو دوبارہ پیدا کر نہیں سکتا؟ عقل مانتی نہیں مانتی؟ اچھا عقل اس بات کو انکار کرتی؟ اگر کوئی انکار کرا تو اسے عقل والا کہتے, بیوقوف بولتے اس کو, پکا بیوقوف ہوتا, پکا لا علم ہوتا, جاہل ہوتا. اللہ پیدا کرنے والا پہلی مرتبہ جب پیدا کیا تو ہم مرضی سے آئے ہیں دنیا کے اندر, ہم اپنی مرضی سے اپنے آنکھ بنا لیے ہیں, اپنے ہاتھ بنا لیے ہیں, اپنے پیر بنا لیے ہیں, اپنا دل بنا لیے ہیں, اپنا دماغ بنا لیے ہیں, اپنا ہائٹ چن لیے ہیں, سلیکٹ کر لیے ہیں, اپنا کلر سلیکٹ کر لیے ہیں. نہیں, یہ سب اللہ کی مرضی سے ہوا. اللہ اپنی مرضی سے ماں کے پیٹ کے اندر یہ سب بنایا ہے, تو اللہ اپنی مرضی سے دنیا میں لایا ہے, اللہ اپنی مرضی سے دنیا سے لے جائے گا, اللہ اپنی مرضی سے پھر دنیا سے قیامت کے دن اٹھائے گا. اب چین سسٹم صحیح ہے نہیں ہے, ہو سکتا نہیں ہو سکتا, اب یقین آیا کہ نہیں آیا؟ علم آنے کے بعد جو یقین بنتا ہے اور علم نہ ہونے کے پہلے جو بات بنتی ہے, دونوں میں فرق ہوتا نہیں ہوتا؟ فرق ہوتا. اب بتائیے کہ اب ہمارا فیوچر کیا ہے؟ دنیا ہے آخرت ہے,
मरने के बाद की जिंदगी है या मरने से पहले की जिंदगी है? मरने के बाद की जिंदगी है। मरने की बाद की जिंदगी हमारे लिए असल है, तो ये दुनिया की जिंदगी हमारे लिए कोई माने नहीं रखती। हम मुसाफिर है या मंजिल हमारी ये है? ये दुनिया हमारी मंजिल है? ये दुनिया में हमारा कोई वक्त फ्यूचर है हमारा? ये दुनिया का जितना वक्त है वो हमारा फ्यूचर हरगिज नहीं। हमारा फ्यूचर क्या है? मरने के बाद की जिंदगी, या तो जन्नत है या तो जहन्नम। अगर नेक काम करेंगे, अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह की नफरमाबरदारी करेंगे, अल्लाह से जुड़ जाएंगे, अल्लाह की मोहब्बत अपने दिल के अंदर पैदा करेंगे, अल्लाह के लिए जीना सीखेंगे, अल्लाह के राजी के लिए हम काम करना सीखेंगे, तो बदला हमको फ्यूचर मिलेगा। किस शक्ल में मिलेगा? जन्नत की शक्ल में मिलेगा। अगर हम अल्लाह को छोड़कर दुनिया को ही सब कुछ समझकर, दुनिया को ही फ्यूचर समझकर, दुनिया को ही मंजिल समझकर अगर जिंदगी गुजारेंगे तो आखिरत हमारी बर्बाद हो जाएगी। हजरत उमर बिन खत्ताब तुम फरमाते हैं कि सबसे बड़ा इंटेलिजेंट, सबसे बड़ा इल्मी शख्सियत, समझदार आदमी, इंटेलिजेंट आदमी वो है आखिरत को प्रायोरिटी देकर दुनिया में आखिरत की तैयारी तोशा तैयार कर लेता है। इंशाल्लाह करेंगे ना। और सबसे बड़ा बदबख्त इंसान, सबसे बड़ा बेवकूफ इंसान वो है जो असली दुनिया को छोड़कर इस दुनिया के अंदर पढ़कर आखिरत की जिंदगी तबाह कर लेता है। हम आखिरत की जिंदगी तबाह कर लेंगे या दुनिया की जिंदगी में के मजे उड़ाकर आखिरी जिंदगी तबाह करेंगे, या दुनिया की जिंदगी में अल्लाह को राजी करने वाले काम करके जन्नत हासिल करेंगे? बताइए, बताइए आप लोग क्या करेंगे? अल्लाह को राजी करके जन्नत हासिल करेंगे। काम सिंपल है, बस नमाजों की पाबंदी करना है, सिर्फ अल्लाह के साथ किसी अल्लाह की इबादत करना है, किसी दूसरों को उसके साथ शरीक नहीं है, ना उसकी जात में, ना उसकी सिफात में, ना उसकी इबादत में किसी को हरगिज शिर्क नहीं करना। जो इंसान शिर्क करता उसकी फ्यूचर तबाह, फी नारी जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा, वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम के हवाले हो जाता। जो इंसान सिर्फ अल्लाह की इबादत करता, नमाजों की पाबंदी करता, अरकान इस्लाम पर अमल करता, अरकान इस्लाम क्या है बताइए? अरकान इस्लाम क्या है? अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही देना, उसके बाद अकीमुस्सलाह, रोज के पांच वक्त नमाजों की पाबंदी करना। करोगे आप? इंशाल्लाह करेंगे, कर रहे हैं अभी पांच वक्त, ईमानदारी से। दिल बोल रहा है, थोड़े छूट रहे हैं, है ना? मानना है, हकीकत को मान लेना है। इंशाल्लाह आइंदा चल के जो छूट रहे हैं नमाजें, वो भी हम छूटने नहीं देंगे इंशाल्लाह। मन तरका सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने एक वक्त की नमाज छोड़ दिया उसने कुफ्र के अंदर दाखिल हो गया, काफिर बन जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक वक्त की नमाज का छोड़ने वाला कुफ्र के अंदर दाखिल हो जाएगा। अल्लाह के रसूल क्या फरमाए? मन तरका सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने एक वक्त की नमाज छोड़ दिया, उसने जानबूझकर अगर कोई छोड़ दिया तो कुफ्र की हालत में चले जाएगा। मतलब इशा पढ़े बगैर अगर हम सो गए, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ऐसी मौत से हमारी हिफाजत फरमाए, अगर ऐसी मौत अगर आ जाए तो हम क्या मौत होगी? देखिए, डरना चाहिए नहीं चाहिए? इस बात पर डरना चाहिए कि अगर ऐसी मौत आ जाए तो हमारी हालत क्या होगी, क्या मुंह दिखाएंगे अल्लाह को, अल्लाह के अजाब से हमको कौन बचाएगा? कोई ताकत है बचाने की? जब अल्लाह अजाब देना चाहे तो उस अजाब से कोई बचा सकता है? अगर अल्लाह कोई नेमत देना चाहे तो उससे कोई छीन सकता है? नहीं हो सकता। छीनने के जो रास्ते लोग इख्तियार करते हैं उसी रास्ते से अल्लाह देकर रहेगा, बचाने के जो रास्ते इख्तियार करते हैं अल्लाह ताला उसी रास्ते से अल्लाह ताला उसको अजाब देकर रहेगा। अल्लाह अला कुल्लि शयइन क़दीर, अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। तो बरे कैफ क्या है? ये दुनिया की जिंदगी हमारी फ्यूचर नहीं है, हमारी असल फ्यूचर क्या है? आखिरत की जिंदगी। देखिए, एक आपके पास दुनिया का एक उसूल है, लेकिन हर दुनिया का उसूल अल्लाह का उसूल नहीं बनता है। अल्लाह का कानून अलग रहता है, दुनिया का कानून अलग बनता है। दुनिया का उसूल क्या है? एक आपको नकद मिला और दूसरा जो है आपको जो है कर्ज मिला, तो किसको अहमियत देती दुनिया? अगर दो चीजें आपको मिल रही हैं, नकद मिल रहा है या कर्ज कर्ज मिल रहा है, तो किसको मिलती, किसको देती, किसको इंपॉर्टेंस देते हम? जो नकद मिलता है, जो इमिडिएटली जो मिलता है उसको प्रायोरिटी देती। लेकिन अल्लाह का कानून ऐसा नहीं, अल्लाह के कानून में जो नकद मिलता है वो वैल्यू नहीं है, जो कर्ज मिलता है वो वैल्यू है। बात समझे? कर्ज कब है? हम दुनिया में करेंगे तो आखिरत में उसका बदला पाएंगे। बल तो सीरून अल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुम वाबका, ये दुनिया की जिंदगी हमारे लिए कोई माने नहीं रखती है, आखिरत की जिंदगी हमारे लिए माने रखती है। आखिरत की जिंदगी हमारे लिए फ्यूचर है, आखिरत की जिंदगी हमारे लिए सब कुछ है। अगर आपको बाद में अगर चाहे तो मैं आपको
लाख लाख रुपए दे दूंगा, अगर अभी अभी चाहिए तो आपको 10 रुपए देंगे, तो आप वेट करेंगे या नहीं तो 10 रुपए लेकर चले जाएंगे, वेट करेंगे ना। तो अल्लाह का कानून यही है, आपको यहाँ जो मिलता है, जो नकद मिलता है, ये तुम्हारे लिए बहुत कम है, कोई वैल्यू नहीं है इसका। आखिरत में जो मिलने वाला है इसके मुकाबले में बहुत ज्यादा वैल्यू है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, ये दुनिया की मालो मता की मिसाल, ये दुनिया की प्रॉपर्टी की मिसाल, ये दुनिया की एक प्रॉपर्टी नहीं पूरी प्रॉपर्टी की मिसाल समंदर में, पूरी प्रॉपर्टी मतलब जमीन पर जितने भी खजाने हैं, समंदरों में जो खजाने हैं, जमीन पर जो खजाने हैं, या जमीन और आसमान के बीच में जो खजाने हैं, इंसानों के पास जो खजाने हैं, ये सब प्रॉपर्टी की कीमत कितना मालूम अल्लाह के नजदीक, उसकी मिसाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि समंदर में आपकी उंगली अगर डुबा दें और निकालें तो समंदर को कितना पानी लगता, कितना पानी लगता, समंदर के मुकाबले में कुछ वैल्यू है उसका, समंदर के मुकाबले में कोई वैल्यू रहता है, कुछ नहीं रहता है, बस दुनिया की प्रॉपर्टी इतनी है, बकिया समंदर क्या है वो आखिरत में, जन्नत में। तो जन्नत तो वो प्रॉपर्टी चाहिए हमको, ये दुनिया की प्रॉपर्टी चाहिए, मतलब क्या है प्रॉपर्टी हासिल नहीं करना, ऐसा नहीं है, दुनिया से मोहब्बत करना है लेकिन उसका एक लिमिट होता है, जरूरत का सामान है जरूरत के हद तक इस्तेमाल करना है, हमारा सफर का सामान है सफर के हद तक इस्तेमाल करना है, लेकिन हमारा मंजिल का सामान हम तक कहां तक तैयार किए, हमारे फ्यूचर के लिए हम क्या सामान तैयार किए उसका कभी सोचे हम, तो वो सोचना है। आज से हम काउंटिंग करना है कि मरने के बाद के लिए हमारे लिए क्या तोशा हमने तैयार किया है, आज से हम सोते वक्त काउंटिंग करना है कि आज हमने कितने अच्छे अमल किए हैं, अल्लाह जो अमल से राजी होता है वैसे कितने आम काम किए हैं उसका हम काउंटिंग करना है, करेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला इस मामले में हमें आसानी अता फरमाए, अल्लाह हमें नेकी के कामों में हमको आगे बढ़ने वाला बनाए, क्योंकि ये दुनिया की जिंदगी हमारे लिए कुछ नहीं, तो हमारा काउंटिंग हमारा जो है वो आखिरत के ताल्लुक से, हम अकाउंट में पैसे डालते हैं ना, आज कितना डाले हैं, कल कितना डालें, अभी तक कितना जमा हुआ, मेरा अकाउंट बैलेंस कितना है, सोचते हैं ना, तो ये सोच को थोड़ा सा पलटना है हमको, मेरे फ्यूचर में मतलब मरने के बाद की जिंदगी मतलब आखिरत के दिन के लिए मैंने कितना, मेरा आखिरत का जो अकाउंट है उस अकाउंट बैलेंस चेक करना है, उस अकाउंट में हमने कितने काम किए हैं, कितने नेकियों को हमने उस अकाउंट में हमने डाला है, नेकियों का काउंटिंग कितना है और गुनाह का काउंटिंग कितना है, कितने नेकियां बचे हैं, कितने नेकियां डिलीट हो चुके हैं, कितने गुनाह जो है डिलीट हुए हैं, कितने गुनाह बचे हुए हैं, इसको भी काउंटिंग करना। इसको क्या कहते हैं मालूम, अरबी जबान में कुरान की जबान में तस्किया बोलते हैं, तस्किया, तस्किया नफ्स, अपने आप का तस्किया करना, अपने आप का काउंटिंग करना, अपने आप के गुनाहों का काउंटिंग करना, हम आज का चिट्ठा लिखना, मंथली वंस, वीकली वंस, ईयरली वंस हम चिट्ठा लिखते हैं ना, कारोबारी लोग लिखते हैं, तो हमने ये अकाउंटिंग कितना बैलेंस शीट कितना है, कितना बचत है, कितना खर्च हुआ है, ये सब होता है। सेम ये अकाउंटिंग का मामला जो है हम आखिरत के तालुक से करना, आज हमारे हमारे अकाउंट में, आखिरत के अकाउंट में मतलब फ्यूचर के अकाउंट में हमारा बैलेंस कितना, नेकियां कितने बचे हैं, कितने नेकियां किए हैं, तो तस्किया इसको बोलते हैं, मुहासिबा कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, मुहासिबा, तस्किया कहते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, खद अफलहा मन तज़क्का, जिसने अपना तस्किया किया, अपने काउंटिंग करता रहा वो कामयाब हो गया, खद अफलहा मन ज़क्का व खद खाबा मन दस्सा, जिसने अपने नफ्स का काउंटिंग नहीं किया, अपने गुनाहों का, अपने नेकियों का काउंटिंग नहीं किया, वो बर्बाद हो गया, वो तबाह हो गया, उसकी फ्यूचर तबाह हो गई, उसकी फ्यूचर बर्बाद हो गई। कौन? अपनी नफ्स का तस्किया करने वाला, मुहासिबा करने वाला, काउंटिंग करने वाला, वो कामयाब हो गया। उसके लिए क्या करना है? हम हर दिन रात में सोने से पहले, असल तरीका क्या है, सोने के बाद फिर बीच में जागना है, उठना है, क़ियामुल लैल कहते हैं। हम तो 5 वक्त की नमाजें पढ़ते हैं, लेकिन हमको और अल्लाह से करीब लाना है। जन्नत के कितने दर्जात हैं? 100 दर्जात, सबसे आला दर्जा जन्नतुल फिरदौस। तो दर्जात की बुलंदगी अगर चाहते हैं और ऊंचे दर्जे पर अगर जाना चाहते हैं तो हम ऊंचे लेवल के काम करना है, नेकी के काम, बड़े बड़े बिल्डिंग बनाना है तो बड़ा बड़ा पैसा कमाना है ना। तो जन्नत के दर्जात को पाना है तो हमको क्या करना है? बड़े बड़े नेकियां करना है। 5 वक्त की नमाज पढ़ना ये पास मार्क्स है जन्नत से, एक एकदम पास मार्क्स है, फेल नहीं होंगे। अरकान इस्लाम पर जब अमल करेंगे तो इंसान इंशाल्लाह पास हो जाएगा, हलाल और हराम की तमीज करके। और इससे बढ़कर हमको रैंक मारना है तो हमको क्या करना है? बड़े बड़े नेकियां करना है, रातों में उठना है, अल्लाह से ताल्लुक पैदा करना है, अल्लाह को दोस्त बनाना है, अल्लाह को दोस्त बनाने की कोशिश करना है। दुनिया का बादशाह अगर हमारा दोस्त हो तो क्या करेंगे हम? बड़ा कॉलर उठाकर फिरेंगे, फला जो है ना वो इसी साहब मेरे दोस्त हैं या फला दोस्त हैं। दुनिया का एक अदना सा आदमी, हम जैसा आदमी है, वो कब मरेगा उसको मालूम नहीं। तो इसी में, इसी पर हम फख्र करते हैं। दुनिया का एक बादशाह, एक कारपोरेटर, एक छोटा सा गली का कारपोरेटर भी अगर हमारा दोस्त हो तो उस गली में हम क्या करते हैं? फख्र करके फिरते हैं। एक MLA अगर होता
तो और ज्यादा जरा बोल अंदाज़े बयान अलग बदल जाता है। और सीएम अगर फ्रेंड हो जाए तो उसका तकबर का क्या कहना, अलग ही रहता है। जब कायनात का बादशाह अगर हमारा दोस्त हो जाए तो क्या आलम रहेगा, जिसने जमीन को बनाया, आसमान को बनाया, सूरज और चांद को बनाया, दिन और रात को तब्दील करता है, सूरज और चांद को लाता है, समंदरों के पानियों को आसमानों में ले जाता है, उसका स्टेज बदलता है, गैस्ट्रिक स्टेज में बदलता है, फिर लिक्विड स्टेज में अल्लाह ताला फिर पानी की शक्ल में उतारता है, फिर मुर्दा जमीन को चीरता है, फाड़ता है, फिर उसके अंदर जो गाड़ी हुई बींजों से अल्लाह ताला पौधे निकालता है, वो बींज फाड़ते हुए जमीन से निकलती है। अल्लाह ने सूरतुल अबसा व तवल्ला में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ने जमीन से पौधे कैसे निकालता है उसकी मिसाल देकर कल क़यामत के दिन हम इसी तरीके से तुमको उठाएंगे। अल्लाह बताया कैसे, बताया जो तुम बींज जो जमीन में गाड़ते हैं तो अल्लाह ताला उसके साथ जो है उसको अल्लाह ताला फाड़ता है, और ये बींज को फाड़ने के बाद पौधा जमीन को चीरते हुए बाहर निकलता है। अल्लाह ने ये मिसाल देकर फरमाता है जिस तरीके से बींज पौधा बनकर जमीन को चीरते हुए बाहर निकलती है, उसी तरीके से खबरों को चीरते हुए तुम आप क़यामत के दिन निकलोगे। अल्लाह मिसाल दिया खबरों में से, खबरों की जमीन को फाड़ते हुए तुम बाहर निकलोगे, ये होने वाला है। तो इसलिए हमको करना क्या है, हम अल्लाह से करीब होना है, बड़े बड़े नेकियां करना है। ये क्या है, पास मार्क्स, आपको किसी एग्जाम में सिर्फ पास होना चाहते हैं या रैंक्स मारना चाह रहे हैं? तो रैंक्स मारने के लिए हमको क्या करना है, जन्नत के अंदर हमारा फ्यूचर जो जन्नत है उसमें ऊंचा मुकाम पाने के लिए ऊंचे ऊंचे काम करना है, बड़े बड़े काम करना है। सिर्फ नमाजें काफी नहीं है, रातों में उठना है, ख़यामुल लैल पढ़ना है, अल्लाह से करीब होना है, अल्लाह से दुआएं करना है। क्यों रातों में उठना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला हर रात के आधे हिस्से में पहले आसमान पर नुज़ूल होता है अपने शान के मुताबिक। वो कैसे होता है वो हमारे इल्म में नहीं है, उसका इल्म हमको नहीं दिया गया। और अल्लाह ताला अपनी आवाज को बुलंद करता है, कहता है कि है कोई इस वक्त मग़फ़िरत तलब करने वाला, मैं उसको माफ करने के लिए तैयार। कहता है अल्लाह तबारक व तआला अपनी सदा को बुलंद करता है, कहता है कि इस वक्त मुझे कोई पनाह मांगने वाला, मैं उसे पनाह देने के लिए तैयार, और कोई जन्नत मांगने वाला, मैं उसके लिए इनामात देने के लिए तैयार। जब अल्लाह सदा बुलंद करता है, अल्लाह अपनी आवाज को बुलंद करता है, तो उस वक्त अगर हम मांगेंगे तो क्या हमारी दुआएं कबूल नहीं होंगी, अल्लाह से एकदम करीबी रिश्ता बन जाएगा। रातों में उठना, तहज्जुद में, सजदे में दुआएं करना, ये अल्लाह से करीबी रिश्ता। आजमा के देखिए आप, हम कई मरतबा आजमा लिए, रातों में उठे, दिन में परेशानी थी, रात में उठे, दुआ करे, आंखों से पानी निकला, सजदे से सर उठाए, सुबह देखे तो परेशानी गायब। ऐसा कई मरतबा हुआ है हमारे साथ, ये मजाक की बात नहीं, अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारे सजदों की लाज रख लिया, अल्लाह ताला ने हमारे सजदों के से सर उठाने के बाद, सर उठाते ही हमें खुशखबरी सुना दिया कि वो मुसीबत दूर होने की, वो बला दूर होने की, वो परेशानी दूर होने की। होता है, आजमा के देखिए आप लोग भी, आजमाइए, अल्लाह से करीब होकर देखिए, अल्लाह से गिड़गिड़ा के देखिए, सजदे में अल्लाह के सामने रो कर देखिए, अल्लाह ताला क्या नहीं देता है, उसकी कुदरत में क्या नहीं, हर चीज अता करता है। बड़े बड़े परेशानियां, मेरी माँ को हॉस्पिटल लेके गए थे, हॉस्पिटल, ये वाकया मैं इसलिए सुनाता हूँ ताकि आपके अंदर भी अल्लाह से वो कुर्बत हासिल हो, अल्लाह से करीबी हासिल हो। हॉस्पिटल लेके गए थे, हार्ट एनलार्ज था, एनलार्ज बोले तो जानते ना, बड़ा हो गया था, पूरे डॉक्टरों ने इनकार कर दिए थे। डॉक्टर रमेश के नाम से एक डॉक्टर था, कमर्शियल था, कमर्शियलिटी की बुनियाद पर वो ले लिया था, बचाने की नीयत से नहीं, पता है उसको अभी जिंदगी नहीं है, उसके इतबार से मुकद्दर में कितनी जिंदगी अल्लाह बेहतर जानता है। ले जाकर आईसीयू में रख दिया, उसके बाद आईआईसीयू में रख दिया, उसके बाद वेंटिलेटर तक ले जाने के लिए हमारे पास आकर बोला कि वेंटिलेटर में हम रखने जा रहे हैं, तो हम बोले कि जरूरत नहीं, अभी हमें वेंटिलेटर की जरूरत नहीं है, हम घर ले जाएंगे। ताज्जुब से महसूस हुआ, बड़ा 1 से 10 नर्सेस आकर समझाने लगे, हम किसी भी हालत में नहीं रखेंगे, तो आप घर जाने से पहले इंतकाल हुई, कोई बात नहीं, अल्लाह मुकद्दर लिखा तो हम कुछ नहीं कर सकते, हम लेकर ही जाएंगे। तो गुस्से में आकर अपना एम्बुलेंस देने के लिए भी तैयार नहीं, हम एम्बुलेंस भी छोड़ दिए थे, बस हम अपनी कार में लेकर घर को आ गए थे। घर में लेके गए जिस तरीके से, हाँ यहाँ एक दवा सेंटर है, वहां हमारा भी एक दवा सेंटर है, मैंने दवा सेंटर में गया था रात के 12:30 बजे, 12:30-1 बजे हम अम्मी को लेकर आए थे, तकरीबन 11:30 बजे बेहोश की हालत में, पूरे रिश्तेदारों को अनाउंस कर दिए थे, यहाँ तक के बाहर जो है ना टेंट भी लगा दिए थे। फिर अल्लाह से दुआ किया, अल्लाह से ये दुआ किया सजदे में जाकर, ऐ अल्लाह जिंदगी बख्शना, जिंदगी बढ़ाना ये तेरे काम है, दिलों को, ऑर्गन्स को बनाना, ऑर्गन्स को खराब करना, खराब हुआ जो हुआ
जो आर्गन है उसको सही करना ये तेरा इशारे का काम है, तो ये तो इशारे पर होते। तो अल्लाह मैं अपने चंद नेकियों को अल्लाह के सामने वसीले के तौर पर रखा और अल्लाह से दुआ किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह दुआ तकरीबन 10 से 12-13 मिनट मैंने दुआ किया। उसके बाद दुआ के बाद सलाम फेरा सीधे हाथ की तरफ, दाएं हाथ की तरफ जब सलाम फेर रहा था तो मेरा फोन रिंग हो रहा था, अल्लाह हू अकबर, मेरा फोन रिंग हुआ और मेरी बहन फोन करके कह रही कि अम्मी होश में आकर बैठे हुए हैं। ये ख्वाब में भी इंसान सोच नहीं सकता कि बैठने की हालत आ जाएगी, तो इतनी जारो खता आंखों से आंसू आ गए। मिराकिल है ना ये, अल्लाह के लिए तो कम कर दिया। तो फौरन मैं भागते गया, अल्लाह अकबर, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए देखा तो मेरी माँ बैठी नहीं बल्कि उठकर चल रही है, अल्लाह अकबर। ये है अल्लाह की, अल्लाह की तरफ से मदद है। ऐसी मदद हमको लेना है, अल्लाह से इतना करीब होना है। अल्लाह से करीब होंगे तो अल्लाह हर नियामत अता करेगा, दुनिया भी अता करेगा, आखिरत भी अता करेगा। अगर अल्लाह से अल्लाह को गुस्सा दिलाएंगे, अल्लाह की नाफरमानी वाले काम करके अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेंगे तो अल्लाह दुनिया में भी फटकार मारेगा, अल्लाह ताला आखिरत में भी अल्लाह ताला जहन्नम के हवाले कर देगा। तो हमारा पैदा करने वाला हमारे से राजी होना, ये हमारी जिंदगी का मकसद होना। फमन ज़ुहज़िया अनिल नारि व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, सबसे बड़ी कामयाबी अल्लाह को राजी करके जन्नत हासिल करना, ये हमारा हदब होना है, ये हमारा गोल रहना है, ये हमारा जिंदगी का मकसद होना है, ये हमारा टारगेट रहना है। क्या टारगेट है? अल्लाह हमसे राजी हो जाए, हर वक्त अल्लाह हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हमें हमारे आमाल से राजी हो जाए, ऐसा प्रिपेयर होने की कोशिश करना। एक दिन से नहीं आता, आता क्या? नहीं आता। प्रैक्टिस करना है, अच्छे अच्छे काम करने की। गुस्सा आ रहा है, प्रैक्टिस करना है गुस्से को कंट्रोल करने की। नमाजों पर दिल नहीं लग रहा है, प्रैक्टिस करना है। क़यामत के दिन को याद करना, मौत को याद करना, जहन्नम को याद करना, खबर के अजाबों को याद करना, ये सब यकीनी है ना? आपको बता रहा हूँ, आखिरी बात बताकर मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा। यकीन के 3 किस्म होते हैं कुरान की रोशनी में। यकीन के कितने किस्म होते हैं? 3 किस्म होते हैं। दिल, ये आखिरी बात को दिल में बिठा लीजिए, मतलब ये नहीं कि पहली बातों को डिलीट कर दीजिए, ये नहीं है, वो बातें भी रखिए, इसको भी दिल में बिठा लीजिए कि यकीन के कितने किस्म होते हैं? 3 किस्म होते हैं। एक होता है इल्मुल यकीन, दूसरा आइनुल यकीन, तीसरा हक़ुल यकीन। बोलिए, इल्मुल यकीन, आइनुल यकीन, हक़ुल यकीन। इल्मुल यकीन क्या है? जब हम किताब पढ़ते हैं तो किताब में जो इंफॉर्मेशन मिलता है उस पर जो यकीन बनता है उसको क्या कहते हैं? इल्मुल यकीन कहते हैं। बस समझ में आई? और उसके बाद जो चीज हमने पढ़ा है उसको हम, उसका मंजर अगर हम देख लें तो जब जाकर जो यकीन बनता है उसको क्या कहते हैं? आइनुल यकीन, माशाल्लाह। और जो चीज को हमने देखा है उसका टेस्ट भी अगर हम देख लिए तो जब जाकर जो यकीन बनता है उसको क्या कहते हैं? हक़ुल यकीन कहते हैं। तो इसके लिए एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बेस्ट एग्जाम्पल ये है कि एक आदमी आया, कहाँ से? बड़े जंगल में से, बागीचे में से, बड़े जंगल में से आ गया, क्या बोलते, फॉरेस्ट में से आया और आके हमारे पास एक इंफॉर्मेशन दिया, एक इल्म दिया। क्या इल्म दिया? कि फला बगीचे में, फला झाड़ी में, फला झाड़ों पर शहद के टुटियां लगे हुई हैं। तो ये बात लेने वाली है, नहीं लेने वाली है, मानने वाली है, ना मानने वाली है? जो इंफॉर्मेशन लेकर आया वो कबूल करने के लायक है, रिजेक्ट करने के लायक है? बताइए। हाँ, माशाल्लाह, कबूल करने के लायक, क्योंकि आया कहां से? झाड़ियों में, झाड़ियों में यह होना पाता है, पाया जाता है। अगर वो कहे कि मैं समंदर का सफर करके आ रहा हूं, समंदर के ऊपर शहद की तुट्टी लगी हुई है, तो ये काबिल कबूल है? ये काबिल कबूल है। मतलब क्या है? जो इंफॉर्मेशन आया वो खुद, वो इंफॉर्मेशन खुद उसी के अंदर एक 50% कॉन्फिडेंस बन जाता है कि वो मान सकते हैं या नहीं मान सकते हैं। तो उसके बाद वो शख्स ले जाकर, झाड़ी में ले जाकर, जिसके ताल्लुक से इंफॉर्मेशन दी, जो शहद के तुट्टियों के ताल्लुक से, वो अगर हमको दिखा दे, पहले तो बताया अब दिखाया, तो यकीन क्या बदलेगा? इसमें डाइवर्ट होगा, कन्वर्ट होगा, इम्प्लीमेंट होगा, आइनुल यकीन में हो जाएगा। अब उसके बाद उस शहद की तुट्टी से शहद निकाल कर अपने को उसका टेस्ट भी बता दिया, उसको खला दिया, तो क्या हो गया? हक़ुल यकीन हो गया, माशाल्लाह। ये 3 याद रख लेना है, आइनुल यकीन, इल्मुल यकीन, आइनुल यकीन, हक़ुल यकीन। अब हमारा ईमान कैसा होना चाहिए आखिरत के ताल्लुक से? हक़ुल यकीन होना चाहिए। तो कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं, कुरान लेकर आए हैं,
اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کی سب سے پہلے قرآن کی کتاب کی پہلی تعلیم کیا ہے؟ توحید ہے, ایک اللہ کی عبادت کی طرف ہے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, وہ الہ کے سوا کوئی دوسرا واحد نہیں ہے, کیونکہ وہی زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے لوگوں اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا ہے, وہی تمہارے لیے زمین کو پست بنایا, آسمان کو بلند کیا. اللہ کے رسول جو انفارمیشن لے کر آئے ہیں وہ صحیح ہو سکتا نہیں ہو سکتا؟ کائنات کا بادشاہ اگر ایک نہ ہو دو ہو, کروڑ تو دور کی بات, دو اگر ہے تو کائنات کبھی کی تباہ ہو جاتی, دونوں کے بیچ میں کلیشز آتے نہیں آتے؟ ایک دیش کا اگر دو راجہ ہے تو کیا حالت رہے گی؟ تو اللہ احد ہے, قل ہو اللہ احد, اللہ احد, تو یہ انفارمیشن صحیح ہو سکتی نہیں ہو سکتی؟ تو کائنات کا بادشاہ ایک ہے. اب پیدا کرنے والا کہتا ہے کہ دوبارہ اٹھا کھڑا کروں گا, تو یہ بات صحیح ہو سکتی نہیں ہو سکتی؟ پیدا کرنے والے کا ایک قانون ہے, اس کو ماننا پڑے گا, یہ بات درست ہے نہیں ہے؟ درست ہے نہیں ہے؟ درست ہے. تو یہ سب چیزیں خیالی باتیں نہیں ہیں, یہ خالی فارمالٹی کی باتیں نہیں ہیں, ٹائم پاس کی باتیں نہیں ہیں, یہ ریئل لائف کی باتیں ہیں. اس کو امیجینیشن میں لانا ہے. جہنم کیسی ہوگی, کتنا خطرناک گڑا ہوگا, کتنا خطرناک عذاب رہیں گے اس کے اندر. جب جنت کا تذکرہ آیا تو جنت ایک شجر کتنا بڑا رہے گا معلوم؟ جنت کا ایک شجر, ایک جھاڑ, ایک درخت کتنا بڑا رہے گا؟ 500 سال کی رفتار تک اگر ہم جائیں گے تو اس وقت بھی اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا. اب اندازہ امیجنیشن کرو کتنا بڑا رہے گا. اس کے اوپر کا حصہ آسمانوں کو جا کر لگے گا. جب آپ کو اوپر کے حصے کا پھل پسند آئے گا تو اوپر کا پھانٹا آپ کے سامنے جھک جائے گا, پھر اس کو لے لیں گے آپ, اس کو کھا لیں گے. تو یہ ہے. تو دیکھیے دنیا کی زندگی میں کوئی اسٹینڈرڈ نہیں ہے. ہے اسٹینڈرڈ؟ سب سے بڑی چیز لائف اسٹینڈرڈ ہے کیا؟ سب سے بڑا خوف کیا رہتا دنیا میں؟ کیا خوف رہتا بتائیے. ہاں بتائیے, صحیح بات, صحیح جواب ہے. کیا خوف ہے؟ موت کا خوف رہتا ہے. ایک نہ ایک دن مجھے موت پکڑے گی, موت مجھے سایہ بن کر پھر رہی ہے, میرے ساتھ گھوم رہی ہے, تو یہ فکر رہتا. لیکن جنت کے اندر وہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُم مِّنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, وہاں موت نہیں آئے گی, وہاں بیماری نہیں رہے گی, تندرستی رہے گی. تیسرا ٹینشن کیا ہے؟ بڑھاپے کا ٹینشن, وہاں وہ ٹینشن نہیں رہے گا, ہمیشہ جوان رہیں گے. اب اس کو کہتے فیچر, اس کو کہتے بولیے. ٹینشن سے بھری ہوئی زندگی ہمارے لیے فیچر ہے, وداؤٹ ٹینشن سکون کی زندگی ہمارے لیے فیچر ہے. اب بتائیے کہ آپ کون کون فیچر آخرت کو مان رہے ہیں, ہاتھ اٹھائیے. آخرت کو فیچر مانا ہے تو یہ فیچر بنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس کے لیے کرنا کیا ہے, ہماری اصل فیچر بنانے کے لیے کرنا کیا ہے ہم کو بتائیے. اللہ کے ساتھ کسی دوسروں کو شریک نہیں کرنا, اللہ کی عبادت 5 وقت نماز ادا کرنا, رمضان کے روزے رکھنا, اگر اللہ نے استطاعت دیا تو زکوٰۃ ادا کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر جو علم ہم کو دیا اللہ تعالیٰ نے اس علم کو اللہ کے بندوں تک پہنچانا, جو لوگوں کو نہیں معلوم ان لوگوں تک علم دینا, توحید کی دعوت پہنچانا, دعوت کا کام کرنا, یہ کام ہے. اللہ نے 4 شرائط رکھا ہے, یہ 4 کام کرو گے تو تمہیں آخرت کا فیچر دوں گا, جنت دوں گا. کون سی صورت میں ہے بتائیے؟ اچھا سورۃ العصر کس کس کو آتی ہے؟ والعصر ان الانسان لفی خسر. ماشاء اللہ, یہ سورت کا کانسیپٹ یہی ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے زمانے کی سارے لوگ خسارے میں پڑی ہوئی ہیں, جہنم کے قریب ہیں. الا الذین آمنوا, وہ لوگ نہیں جو لوگ ایمان لائے ہیں. وعملوا الصالحات, ایمان لا کر خاموش نہیں, اس پر عمل کرتے ہیں, صالح عمل کرتے ہیں. وتواصوا بالحق, ایمان لا کر عمل کر کر خاموش نہیں بیٹھتے, اس کی دعوت دیتے رہتے ہیں. وتواصوا بالصبر, اس پر آنے والی پریشانیوں پر صبر کرتے ہیں. یہ 4 کام اگر کریں گے تو ہماری فیوچر بن جائے گی. فیوچر سے مراد کیا ہے بولو, فیوچر سے مراد کیا ہے میرے بھائی, فیوچر کیا ہے ہماری؟ آخرت. بولیے ذرا آواز سے بولیے, آخرت. تو الحمدللہ, یہ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ تو یہی بات ہم کو کرنا تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کی طرف توجہ دلائے. اللہ تعالیٰ ہم کو, اللہ اس کی ہدایت عطا فرمائے, اس پر جمع رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسانی عطا فرمائے, استقامت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر بلا سے, ہر مصیبت سے, ہر پریشانی سے بچا لے. اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائے, آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.